सो हे गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। और जैसे कि टाइटल से थंबनेल से आप लोगों को पता चल गया होगा कि आज बहुत बड़ा खतरनाक चैलेंज है। ओके सो यस आई विल। यहाँ पे पानी रखा हुआ है, अगर बाई चांस हालत खराब हो जाए। इसके बाद में मैं एक लेमन वाला चैलेंज भी करूंगी, जिसके लिए मैंने लेमन अभी से रखा हुआ है, बट पहले ये मिर्ची वाला खा लेते हैं। इसके जस्ट बाद में वो वीडियो भी आएगा। देखो कितनी खतरनाक मिर्ची, ये तख्तिया वाली मिर्ची है, बहुत खतरनाक होती है। सो लेट्स गाइस। Nope. ठीक है, खा रही है, लेकिन हिचकी आने वाली जैसी नहीं थी। Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Look at the top of his head. Run. So guys, ये वीडियो यहाँ पे खत्म करते हैं। बैंड बज गई है मेरी तो। Let's see. Okay. So guys, अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। और अगर आपके दिमाग में ऐसी कोई नई चैलेंजिंग वीडियो हो तो मुझे जरूर बताना। I will definitely do and yeah. I will see you in the next one. Do take yourself. Bye bye.